गांव में गौरा नाम की गाय और उसका नन्हा बछड़ा राजू खुशी से रहते थे। एक दिन कसाई का ट्रक आया और राजू को जबरन उठा लिया। गौरा ने पीछे दौड़कर आंखों से आंसू बहाए, मगर ट्रक दूर चला गया। रात को गौरा राजू की याद में रंभाई, तभी अचानक बारिश शुरू हो गई। सुबह गांव वालों ने देखा राजू वापस आ गया था। कसाई का ट्रक पानी में फंस गया था और राजू भागकर मां के पास लौट आया।